हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी इलेक्ट्रिशियन भाइयों के लिए लेके आया हूँ फिर से एक नई वीडियो, जिसमें आपको बताऊंगा कि एसी के आउटडोर यूनिट में सक्शन और डिस्चार्ज पाइप कौन कौन से होते हैं। तो ये पतला पाइप जो आप देख रहे हैं ये आपका डिस्चार्ज पाइप होता है, और ये मोटा जो पाइप है ये पतला पाइप है। ये हर एक आउटडोर यूनिट में डिस्चार्ज पाइप होता है। जो नीचे मोटा पाइप है ये सक्शन पाइप होता है, मतलब ये एसी की गैस को अंदर खींचता है और ये बाहर फेंकता है। मतलब एसी का मोटा पाइप गैस को अंदर खींचता है कंप्रेसर में, और पतला पाइप गैस को इंडोर यूनिट तक बाहर फेंकता है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब